हेलो दोस्तों, माय नेम इज़ डॉक्टर शाहनवाज। मैं आज आपको कुछ बेसिक दवाइयाँ बताता हूँ खांसी जुकाम बुखार वगैरह की। जैसे ये है सिनारेस्ट टैबलेट। इसमें हमें केवल इसका साल्ट देखना, पैरासीटामोल होता है, इसको पीसीएम बोलते हैं, फ्लाइनेफ्रिन होता है। जैसे अब ये है सोल्विन कोल्ड, इसका भी देखो साल्ट यही है, फ्लाइने पैरासीटामोल, फिनाइडेफ्रिन, हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरोनेफ्रिन। ऐसे ये है फेब्रिक प्लस। ये 3 टैबलेट हैं, तीनों का काम सेम ही होता है। नज़ला जुकाम बुखार वगैरह के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि पैरासीटामोल है ना, इसमें बुखार वगैरह भी इससे आसानी से ठीक हो जाता। जैसे नज़ला जुकाम के लक्षण हैं, सर दर्द है, गले में दर्द है, नाक बह रही है, बुखार है, मांसपेशियों में दर्द है, जैसे शरीर में हड़कन वगैरह भी होती है ना, इससे आसानी से ठीक हो जाती है। इसे और कई सारी बीमारियों में भी इस्तेमाल, जैसे ठंड वगैरह लग जाती ना, तो उसमें भी हम ये खा सकते हैं आसानी से। जैसे नाक में पानी निकल रहा है, आँखों से निकल रहा है नज़ला वगैरह, तो उसमें इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे अब ये ली हमने डेरिफाइलिन, थियोफाइलिन एंड इटोफाइलिन एंड थियोफाइलिन प्रोलोंगेस्ट है, इसका साल्ट नाम है। इसको जो है ये 300 में भी आती है, 150 में आती है, 450 में भी आती है। इसका इस्तेमाल जो है अस्थमा में करते हैं, पुल्मोनरी डिसऑर्डर होता है, जैसे गले वगैरह में दिक्कत होती है ना, तब करते हैं। फेफड़ों में परेशानी है तब करते हैं। जैसे खांसी होती है, खांसी में भी इसका इस्तेमाल हम करते हैं। सिरप के साथ में इसको लगा करके खा सकते हैं आराम से। इसमें कोई दिक्कत, इसका साइड इफेक्ट कोई नहीं होता, और ये हर मेडिकल स्टोर पर आपको आसानी से मिल जाएगी। इसके बाद में हम लेते हैं मोन्टिनायर। इसका साल्ट होता है मोन्टिलुकास सोडियम एंड लिवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड। ये टैबलेट है, ये भी आपको हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। मोन्टिना एल के नाम से काफ़ी फेमस ब्रांड है। इसका इस्तेमाल हम करते हैं, एलर्जी के लक्षण वगैरह होते हैं, जैसे नाक बहना है, नाक बंद हो रही है, छींकें आ रही हैं, खुजली, सूजन, आँखों से पानी आना, सांस लेने में परेशानी आदि बहुत सारी बीमारियां होती हैं। जैसे ठंड वगैरह में भी इसका इस्तेमाल, रात को सोते समय इस टैबलेट का यूज़ हम कर लेते हैं। इसको केवल 24 घंटे में एक ही बार इस्तेमाल करना होता है, और ये आसानी से हर मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है। अब दूसरी लेते हैं हम एल्सिन 500, लिवोफ्लेक्सिन टैबलेट होती है, इसका साल्ट नेम है लिवोफ्लेक्सासिन। ये भी आपको हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। ये भी 250 में आती है, एल्सिन 250, एल्सिन 750 में भी आती है। जैसे निमोनिया है, पेशाब में परेशानी है, स्किन इन्फेक्शन है, ब्रोंकाइटिस है, जैसे गले वगैरह में भी दर्द होता है, खराशा वगैरह होती है, इससे आसानी से ठीक हो जाती हैं। और इसको हर डॉक्टर बेसिकली यूज़ करता ही करता है। इसकी डोज के हिसाब से, उम्र और वज़न के हिसाब से हर डॉक्टर इसका इस्तेमाल करता है। अब इसके बाद में लेते हैं हम सुमोल टैबलेट है। इसमें केवल पैरासीटामोल है, 650 में है। ये आप 250 में ले लो, 500 में ले लो, कहीं भी आपको हर मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी। और हर बच्चा इसको पैरासीटामोल के नाम से हर बच्चा जानता है। जैसे बॉडी में दर्द वगैरह है, बुखार, बेसिकली इसको बुखार के लिए यूज़ करते हैं। बॉडी में दर्द है, सर में दर्द है, हल्की हो रही है शरीर में, तब भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये आपको हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। हमें देखो हर टैबलेट का साल्ट नेम याद रखना होता है, बाकी ब्रांड नेम तो चेंज होते ही रहते हैं। पैरासीटामोल इसको पीसीएम के नाम से भी जानते हैं। एक टैबलेट आती है नोवल 100, इसमें निमिसुलाइड साल्ट होता है इसका। इसमें जैसे जाड़ा बुखार जब आ जाता है ना, तो इसको कभी भी खा सकते हैं। एक टैबलेट कभी भी लेकर, जैसे दवाई भी चल रही है आपकी, फिर भी इसको अलग से ले सकते हैं। जैसे जाड़ा बुखार, जाड़े से एकदम तेज़ी से बुखार आ जाता है ना, तब हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये आपको कैसी वीडियो लगी, प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, और इस वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच। और मैं आपको हर बेसिक दवाइयाँ आपको ऐसे ही बताता रहूँगा, जो आपको फ्यूचर में कभी भी डॉक्टर बनना है या वैसे ही नॉलेज लेनी है तो आपको काम में आ सकती है। थैंक यू सो मच।